बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं पुणी आसूची बड़ सूचना नुआ अपडेट पुणी मारी आसूची आउ एक भयंकर बात्या फेड्री करिपारे बहु क्षयक्षति। एपटे राज्य में शीत कमी हिट वेव जारी आगक बढ़ तातुची भुवनेश्वर आज राजधानी में रेकर्ड होची सबुठारु अधिक तापमात्रा घर बाहर मना आगक हेब निया वर्षा। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपण देखुचंती नरसिम्हा क्रिएशन स्पेशल। तबे याको नै संपूर्ण डिटेल्स इन्फॉर्मेशन जानिबा ता पूर्वरु वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियो को शेयर करनियंतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुचंती पूर्वरु केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुआ बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तबे मारी आसुची पुणी एक भयंकर बात्या फेड्री माडागास्कर को हिट करिबो भयंकर बात्या फेड्री कैटेगरी 4 झड़ रूप नहीं स्थलभाग लैंडफॉल पूर्व पवन वेग 150 किलोमीटर अधिक रहा आशंका कर 2 सप्ताह तले इंडोनेशिया निकट में सामुद्रिक झड़ फेड्री सृष्टि होता। फेब्रुआरी 6 तारिख में इंडोनेशिया निकट में सृष्टि होता फेड्री 14 दिन भितर भारत महासागर में 4000 माइल अतिक्रम कर बात्या इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन रु फेड्री झड़र आखि कैद होइछि। भारत महासागर उपर दे गति करने समय यह बात्यार चित्र कैद होइछि। अति भयंकर दृश्य माडागास्कर महाबात्या उग्र रूप धरी आगक बढ़ुछि। तेबे पाणीपाग विज्ञानी जासन निकोलसଙ୍କ सूचना भीषण सामुद्रिक झड़ फेड्री कैटेगरी 4 हरिकेन रूप नहीं मॉरिशस रे उत्तर पाक दे पार करिबो। सामुद्रिक झड़ पहुंचवा पूर्व मॉरिशस रु सब विमान उड़ान रद्द कर दैथिला। तेबे माडागास्कर मंजरी और फारफांगाना मझिरे हिट करिपारे एही फेड्री एही सामुद्रिक झड़ बहु क्षयक्षति करिवार आशंका रही। शुक्रवार राति किंबा शनिवार पर्यंत माडागास्कर रे झड़र प्रभाव रहिबो। माडागास्कर रे वर्षा बन्या सांगकु भूस्खलन आशंका रही। या बड़ बड़ जुआर उपकूल अंचल को प्रभावित करिपारे। आउपटे ओडिशा रे शीत समाप्त तापमात्रा छुईला 35 डिग्री तातुची भुवनेश्वर आगको स्थिति असंभाल। आज राजधानी भुवनेश्वर रे सबुठारु अधिक तापमात्रा रेकर्ड होइछि। आसंता 2 रु 3 दिन मध्य तापमात्रा आहुरी बढ़िबो। स्वाभाविक ठारू 3 रु 4 डिग्री पर्यंत पारद बढ़िबो बोली पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। उपकूलर तापमात्रा 40 डिग्री छुईबो बोली आकलन करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। तेबे राजधानी भुवनेश्वर समेत मालकानगिरी झारसुगुड़ा अनुगोल ढेंकानाल चांदबाली रे तापमात्रा 38 रु 40 डिग्री छुईबा संभावना रही। आगको आकाशरू खोसिबो निया वर्षा।